हाय गाइस, लेट अस स्टार्ट दिस वीडियो। आज की मेरी वीडियो इंतहा इंटरेस्टिंग अमेजिंग होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप अपने लैपटॉप की ब्राइटनेस को किस तरह से इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं, किस तरह नाइट के हिसाब से उसे एडजस्ट कर सकते हैं कि आइस को डिस्टर्ब ना करे। उसके अलावा मैं साउंड के बारे में कुछ सेटिंग बताऊंगा। आपने सिंपली करना क्या है, वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है, कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद है, वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि मेरी आने वाली तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो चलें बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने सिंपली करना क्या है, आपने यहाँ पे अपना सेटिंग को ओपन कर लेना है। यहाँ पे चलते हैं जी हम सिस्टम की सेटिंग में। ठीक है, सेटिंग को जैसे ही ओपन करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा। आपने यहाँ पे सिस्टम में चले जाना है फर्स्ट ऑप्शन पे, और यहाँ पे देखिए आपके सामने डिस्प्ले का ऑप्शन स्टार्ट में ही मिल गया है आपको। यहाँ पे देखिए, यहाँ से आप अपने लैपटॉप की ब्राइटनेस को कम या ज्यादा कर सकते हैं। उसके बाद अगर नाइट लाइट है तो आप उस हिसाब से इसको नाइट लाइट में अपने लैपटॉप को कर सकते हैं ताकि आइस को डिस्टर्ब ना करे। ठीक है, इसको मैं फिलहाल ऑफ कर रहा हूँ। उसके बाद जो है नेक्स्ट वर्ड क्या है, नाइट लाइट को मैंने ऑफ ऑन ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं, जिस तरह से आप चाहें एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो है अब ये नाइट के साथ ही खुद ही एडजस्ट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे नीचे चलते हैं, आप यहाँ पे डिस्प्ले रेजोल्यूशन का साइज भी इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं, यानी कि डिस्प्ले का साइज आप कर सकते हैं। इसको रिवर्ट करके मैं बैक जा रहा हूँ। सपोज दैट आपकी एलसीडी के डिस्प्ले का साइज ठीक नहीं है, एज से जो है कवरेज में थोड़ा सा शॉर्ट में है या इक्वल नहीं है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑनवर्ड चलते हैं, आप डिस्प्ले को जो है लैंडस्केप पोर्ट्रेट पोर्ट्रेट भी कर सकते हैं, लैंडस्केप भी कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं साउंड के ऑप्शन पे। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बताया कि आपको साउंड के बारे में भी इन्फॉर्मेशन दूंगा। यहाँ पे देखिए, अगर आपका यहाँ पे स्पीकर है, एचपी है, रियलटेक हाई डेफिनेशन है, ठीक है, यहाँ से अगर आपका वॉल्यूम कम है, कम ज्यादा कर सकते हैं, इंक्रीज डिक्रीज यहाँ से भी आप कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर आपका वॉल्यूम नहीं चल रहा तो आप ट्रबल शूट करके अपनी इस प्रॉब्लम का सलूशन निकाल सकते हैं। अगर आपका इंटरनेट कनेक्ट होगा तो आपकी डायरेक्टली प्रॉब्लम को बता देगा जी कि आपका स्पीकर माइक जो आपका लैपटॉप का जो पीसी का है वो क्यों नहीं स्पीकर चल रहा। तो उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट जो है इनपुट में माइक्रोफोन में, यानी कि जैसा कि अभी मैं एक वीडियो बना रहा हूँ तो मैं माइक में बोल रहा हूँ। ठीक है, अगर आपके माइक की प्रॉब्लम है, आपके माइक में जो है आवाज नहीं आ रही, तो आप ट्रबल शूट करके अपने माइक की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था साउंड और डिस्प्ले के बारे में, जो मैंने आपको क्लियर कर दिया कि डिस्प्ले में रेजोल्यूशन और जो है स्क्रीन के डिस्प्ले का साइज वो कैसे एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद वॉल्यूम को कैसे ट्रबल शूट करके अपने वॉल्यूम की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो समझ आ गई होगी, पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि मेरी आने वाली तमाम नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको आसानी से मिल सके। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों से इजाजत चाहूंगा। अल्लाह हाफिज।